अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास एक केबल थी और केबल दोनों तरफ से सी टाइप थी और हमें चाहिए थी यूएसबी केबल और पीछे से यूएसबी चाहिए थी और आगे से हमें सी टाइप चाहिए थी। ये एक दोस्त आए हैं मेरे पास केबल लेके, कहते हैं यार केबल मुझे ना थोड़ी जो अल्टरनेट कर दें, चेंज कर दें। इसमें इस यूएसबी में होती हैं 4 तारें और इस टाइप सी में 5 तारें थी। वो कंफ्यूज था, तो दोस्तों मैंने इनको काट के एडजस्ट करके ये बना के दे दिया। आपको दिखाते हैं। ये इसका जॉइंट लगाया मैंने तार के साथ और ये तार मैंने ओके कर दिए। अभी इसका मैं चार्जिंग चेक करवा देता हूँ, चार्जिंग कर रही है या नहीं। तो देखते हैं। ये हमें अभी एक ये एक ब्लूटूथ डिवाइस को लगा के चेक करवा दें। ये देखें दोस्तों, हम इस यूएसबी को लैपटॉप के साथ लगा रहे हैं। लैपटॉप की पोर्ट में इसको लगा दिया और ये हमारे पास हमारी एक ब्लूटूथ डिवाइस है। इसको हम लगाने लगे हैं चार्जिंग और ये देखते हैं ओके हुई है या नहीं। तो ये देखें दोस्तों, ये चार्जिंग ओके हो गई। ये डिवाइस चार्जिंग कर रही है। ये 0 थी, अब ये चार्जिंग शुरू कर दी है इसने। तो दोस्तों इस तरह के आप केबल में कोई अल्ट्रेशन करवाना चाह रहे हैं, रिपेयर करवाना चाह रहे हैं, तो हम आपको किसी भी किस्म की अल्ट्रेशन करके दे सकते हैं और तसल्ली बख्श काम करके दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। शुक्रिया।